दोस्तों वंस अगेन वेलकम बैक टू अवर यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूँ आप सब हंसत पुस्त और स्वस्थ होंगे। मेरे तानिया को हल्का सा जुकाम है जिसके कारण से वो कल परेशान हो रही थी, तो आज सोचा उसको चेकअप करवा देता हूँ। तो उसके लिए उसको हॉस्पिटल लेके आया था। चेकअप के बाद मेडिसिन वगैरह लेके थोड़ा आराम करेगी वो। फिर कल उसका एक वीडियो पोस्ट करता हूँ मैं। तब तक आप सब स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, लेकिन लाइव सब्सक्राइब जरूर कीजिए। थैंक यू वेरी मच।